हेलो गाइज, आप सबको एसी, फ्रिज, सस्पेंसर, पानी का, वॉशिंग मशीन, एसी का कुछ पार्ट आप लोग को सेकेंड हैंड एसी हमारे पास हर एक प्रोडक्ट उपलब्ध है। आप कम रेट में ले सकते हैं। वीडियो में अपना नंबर डाल देते हैं, आपको जिसको भाई को जो चाहिए, वॉशिंग मशीन, एसी, फ्रिज, सस्पेंसर और सेकेंड हैंड में एसी, हर एक सामान उपलब्ध है यहाँ पर। आप कॉल करके आ सकते हैं लेने के लिए।